क्या आपने कभी ऐसा जानवर देखा है जो अपना हाथ, पैर, हटाक पूरा बॉडी पार्ट दोबारा बना लेता है? यह है एक्सोलोटल, एक रेरे पानी में रहने वाला क्रीचर जो मेक्सिको के लेक्स में मिलता है। यह कभी बड़ा नहीं होता, हमेशा बचपन वाली स्टेज में ही रहता है। और सबसे शॉक करने वाली बात, अगर इसका कोई अंग कट जाए तो वो दोबारा उग जाता है जैसे नए जन्म ले रहा हो। साइंटिस्ट भी हैरान है कि यह कैसे पॉसिबल है। एक्सोलोटल का डीएनए फ्यूचर के इलाज का रास्ता बन सकता है। नेचर ने इस छोटी सी चीज में बड़ी ताकत छुपा रखी है। अमेजिंग है ना? ऐसे ही और अजीबोगरीब क्रीचर्स के लिए फॉलो करो।